ब्लैक होल्स। दोस्तों, हमारे यूनिवर्स में ब्लैक होल सबसे पावरफुल और रहस्यमयी माना जाता है, जो अपने अंदर से लाइट को भी नहीं गुजरने देता है। एक ब्लैक होल्स तब बनता है जब कोई तारा अपनी लाइफ की एंडिंग स्टेज पर होता है। वैसे आज हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे। मैं आज आपको ब्लैक होल्स की आवाज सुनाता हूँ। जरा सुनिए इसमें से कैसी आवाज आती है।